अस्सलाम वालेकुम वीवर्स हमारा रिपेयरिंग एंड मेंटेनेंस सर्विसेज का काम है। तमाम लाइफ फिटनेस की मशीन्स, रिकोर की मशीन, कोई भी रिपेयरिंग एंड मेंटेनेंस सर्विसेज का काम कराना हो तो आप हमारी कंपनी से रब्ता कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला आपको बेहतर से बेहतर सर्विस फराहम की जाएगी और बेहतर काम किया जाएगा। तमाम मशीनों की रिपेयरिंग मेंटेनेंस सर्विसेज काम कराना हो इंशाअल्लाह हमारी कंपनी की सर्विसेज आपके लिए। ये अभी इसमें इंशाअल्लाह ताला बेल्ट इंस्टॉल करेंगे मशीनों के अंदर, तो बेहतर से बेहतर आपको सर्विस प्रोवाइड की जाएगी। थैंक यू।